दोस्तों आज हम DDR2 का 1 GB रैम का रिव्यू करने वाले हैं, जो कि हमने फ्लिपकार्ट से मंगवाया था 3 दिन पहले। आज वो आ चुका है, इसलिए उसका आज ओपनिंग करेंगे। देखते हैं उसका क्या निकलता है उसमें और ठीक से वर्क कर रहा है कि नहीं। ठीक है, आपको हम कंप्यूटर में चलाकर भी दिखाएंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। इस तरह से कुछ पैकिंग आया है फ्लिपकार्ट से इस तरह का कुछ पैकिंग है। हमारा एड्रेस है और कितना प्राइस है उसमें भी दिया हुआ है। ठीक है, इसका प्राइस है हमको लगभग पड़ा था 345 रुपया। ठीक है, 345 रुपया। तो इसको देखो ठीक से क्लियर नहीं आ रहा है ना, ठीक से क्लियर नहीं आ रहा। कैमरा थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए इस तरह ही आपको देखना पड़ेगा दोस्तों। ज़्यादा अच्छा कैमरा नहीं हो रहा, देखिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं हम ताकि आपको अच्छी तरीके से दिख जाए। देखिए इस तरह का से कुछ इसका पैकिंग है। चलिए देखिए फ्लिपकार्ट का ब्रांड भी दिया हुआ है नीचे पे, देखिए दिख रहा है। चलिए कैमरे को एक साइड में रख देते हैं, और इसका ओपनिंग करते हैं। इसको ओपन करते हैं, देखते हैं अंदर क्या है और ठीक से वर्क करेगा कि नहीं। आपको हम कंप्यूटर पे भी चला कर दिखाएंगे। ठीक है, पहले भी आपको बता दिए हैं, अब भी बता रहा हूँ आपको। इसको ओपन करते हैं, काफ़ी इसका ज़बरदस्त है। आसानी से खुल नहीं रहा दोस्तों। और एक बात हमको बताना चाहते दोस्तों, इसका आवाज़ ठीक तरीके से नहीं आ रही थी साउंड इसका, तो हम दूसरा साउंड इसको रिकॉर्ड करके इसमें डाले हैं। ठीक है, देखिए इसका ओपनिंग इस तरह से कुछ हुआ। इसका मैनुअल वगैरह आप देख पा रहे हैं, देखिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं हम। देखिए DDR2 का 1 GB रैम है। ठीक है, तो देखिए इसको हम साइड में रखते हैं और आपको दिखाते हैं इसका पैकिंग किस तरह से है। चलिए इसके अंदर देखते हैं और क्या निकलता है। चलो देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसका पैकिंग कुछ इस तरह कैसा है। ठीक है, इस तरह से है इसका पैकिंग कुछ। देखिए प्लास्टिक वगैरह इसमें पूरा लिपटा हुआ है ताकि इसका नुकसान नहीं हो, कुछ नुकसान नहीं हुआ। देखिए इसका पैकिंग ज़बरदस्त है। आप लोगों को इसका पैकिंग ज़बरदस्त है। यूनिक्स का है हमारा रैम, यूनिक्स का। तो पैकिंग कुछ इस तरह से है। चलिए अब हम आप लोगों को ले चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, तो कंप्यूटर में लगा के आपको दिखाएंगे ये वर्क कर रहा है कि नहीं, ये रैम ख़राब है। चलिए तो हम चलते हैं कंप्यूटर की तरफ। चलिए हम आ गए हैं, अपने डेस्कटॉप को खोल के रख दिए हैं और अंदर में इसका रैम उसमें लगाएंगे। देखते हैं ठीक से वर्क करेगा कि नहीं। रैम को लगाने की कोशिश कर रहे हैं हम, ठीक तरीके से लग नहीं रहा ठीक से। वायर वगैरह थोड़े सामने आ गए, इसलिए उसको हटा रहे हैं वायर वगैरह को से लगाने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए लगा रहे हैं। चलो रैम एक साइड में लग गया, हाँ दूसरी साइड में प्रेस करते हैं। चलो लग रहा, हाँ लग गया। दूसरी साइड में भी हमारा 1 GB लगा हुआ है, 1 GB का, और यहाँ पर भी 1 GB का हम लगा रहे हैं अभी। चलिए लग गया।
चलो ये है, ठीक है। चलो हम अब इसको लगा देते हैं, इसको कवर को। चलो अब चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। जैसे कि देख रहे हैं हमने कंप्यूटर ऑन कर लिया है और अब हम कंट्रोल पैनल में चलते हैं और देखते हैं हमारा रैम इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो चलिए कंट्रोल पैनल के में ओके करते हैं, कंट्रोल पैनल में ओके करते हैं और चलते हैं सिस्टम पे क्लिक करते हैं, सिस्टम पे क्लिक करते हैं और देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा 2 GB रैम इंस्टॉल हो चुका है। 1 GB का था और अभी देखिए इंस्टॉल मेमोरी रैम 2 GB, यानी कि हमारा 1 GB रैम था और 1 GB अभी इंस्टॉल किए तो हमारा प्रॉपर 2 GB रैम इंस्टॉल बोल रहा है, ठीक है। तो देख लिए सब, हमने 1 GB रैम ऑर्डर किए थे फ्लिपकार्ट में, तो कंप्यूटर में चला कर देख लिए वर्क कर रहा है ठीक से। तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी आपको नई वीडियो आए तो नोटिफिकेशन फ़ौरन मिल जाए। थैंक यू।